Hello students, I am Ruchika from English Academy. Today we will study class 12th MCQs from Vista's book chapter 4, The Enemy. This is also a very interesting chapter, although thoda lengthy hai, lekin is chapter mein humne padha ki kaise ek doctor ne apne dushman country ke soldier ki jaan bachayi. So I have compiled 25 important multiple choice questions from this chapter. You all know the format. I'll share a question with four options. I'll give you some time to guess the correct answer. You all can write your guesses in the live chat to see how well prepared you are in this chapter. Once the time is over, I'll discuss the correct answer with all of you. Now before beginning with the quiz, I would like to tell you that please hit on the bell icon below this video ताकि आपको next upload की notification मिलती रहे and also follow English Academy on social media platforms like Facebook, Instagram, Twitter and YouTube for interesting stuff related to English like quizzes and all. Now let us start with this quiz. Question number 1, why did Dr. Sadao go to America? Options are option A to study medicine, option B as a tourist, option C to find a wife, option D none of these. The 10 seconds begin now. So हमें chapter में क्या पता लगता है कि Dr. Sadao America क्यों गए थे? Although उन्हें country इतनी पसंद नहीं थी, time is up. इसका answer है option A. वो medicine की further पढ़ाई करने के लिए, doctor की पढ़ाई करने के लिए America गए थे. Question number 2. Why did Dr. Sadao treat the soldier who was from an enemy nationality? Option A, he was a doctor. Option B, it was his professional ethics. Option C, as a doctor, he could not let anyone die. Option D, all of these. The time starts now. अब Dr. Sadao ने एक enemy country के soldier को treat किया, उसका इलाज किया. ऐसा उन्होंने क्यों किया? The answer to this is option D, all of these. वो एक doctor थे. ये उनके प्रोफेशनल एथिक्स थे कि किसी भी इंजर्ड इंसान को, किसी को भी जिसको मेडिकल ट्रीटमेंट की ज़रूरत है, उसकी मदद करें. और वो डॉक्टर होते हुए किसी को मरने नहीं दे सकते थे, वो उसका इलाज करेंगे. तो इन तीनों ही हमारे आंसर्स हैं. सो वी विल से ऑल ऑफ दीज. क्वेश्चन नंबर 3 देखते हैं. हु वॉज डॉक्टर सदाओ? ऑप्शन ए एन ईरानियन डॉक्टर, ऑप्शन बी एन अमेरिकन डॉक्टर, ऑप्शन सी अ जापनीज डॉक्टर और ऑप्शन डी नन ऑफ दीज. The time starts now. This is a very easy question. Most of the students will get the answer right. So you can give your guesses in the live chat. The answer is option C. He was a Japanese doctor. He belonged to Japan. Question number 4 देखते हैं. How did Hana help Dr. Sadao? आपकी options हैं. Option A by assisting him. Option B by giving him money. Option C by giving him tools. Option D by working as a nurse. The time starts now. तो हना ने डॉक्टर सदाओ की मदद कैसे की? जब उन्होंने उस इंजर्ड सोल्जर को ट्रीट करने का फैसला किया, तो हना ने उनकी मदद कैसे की? इसका आंसर है ऑप्शन डी, बाय वर्किंग एज अ नर्स. हना ने नर्स का काम किया, डॉक्टर सदाओ की मदद की उस इंजर्ड सोल्जर की ट्रीटमेंट में. क्वेश्चन नंबर 5, व्हाई डिड द जनरल नॉट पास ऑर्डर्स टू अरेस्ट डॉक्टर सदाओ फॉर शेल्टरिंग अ वाइट मैन? अब ये जो जनरल था, उसने डॉक्टर सदाओ के अरेस्ट के ऑर्डर्स क्यों नहीं इशू किए? डॉक्टर सदाओ एक वाइट मैन को शेल्टर कर रहे थे. ऑप्शन है ऑप्शन ए, ही वॉज इग्नोरेंट. ऑप्शन बी, ही वॉज अ ट्रेटर. ऑप्शन सी, जनरल नीडेड हिज सर्विसेज. ऑप्शन डी, नन ऑफ दीज. द टाइम स्टार्ट्स नाउ. क्या जनरल इग्नोरेंट था, उसे पता ही नहीं था, या वो देशद्रोही था, या फिर उसे डॉक्टर सदाओ की सर्विसेज चाहिए थी इसलिए उसे उसको अरेस्ट नहीं करवाया? इसका आंसर है ऑप्शन सी. जनरल बीमार था, उसे डॉक्टर सदाओ का ट्रीटमेंट चाहिए था, इसी वजह से उसने डॉक्टर सदाओ को अरेस्ट नहीं करवाया. क्वेश्चन नंबर 6 देखते हैं. व्हाट डज दिस चैप्टर रिवॉल्व अराउंड? ये जो चैप्टर है, ये किस इंसिडेंट, किस घटना के दौरान का है? आपके ऑप्शंस हैं ऑप्शन ए जापान यूएसए वॉर, ऑप्शन बी चाइना जापान वॉर, ऑप्शन सी इंडिया जापान वॉर, ऑप्शन डी ऑल ऑफ दीज. द टाइम स्टार्ट्स नाउ. तो ये जो कहानी है द एनिमी, इसमें हमें इनमें से कौन से ड्यूरेशन के बारे में पता लगता है, कब ये सेट हुई है, कब की कहानी है? आंसर है ऑप्शन ए, जापान और यूएसए के बीच में जो वॉर है उससे ही ये कहानी सेट हुई है.
क्वेश्चन नंबर 7, वेयर डिड डॉक्टर सदाओ मीट हना? ऑप्शन ए इन जापान एट स्कूल, ऑप्शन बी एट अ नेबर्स हाउस, ऑप्शन सी एट अ रिलेटिव्स हाउस, ऑप्शन डी इन यूएसए एट अ प्रोफेसर्स हाउस। द टाइम हैज स्टार्टेड। सो व्हेन डिड डॉक्टर सदाओ मीट हना? हना वाज हिज वाइफ। तो वो कब मिले थे, कहाँ पर मिले थे? टाइम इज अप। द आंसर इज ऑप्शन डी, वो दोनों अमेरिका में मिले थे, एक प्रोफेसर के घर पर, दोनों अमेरिका पढ़ने के लिए गए हुए थे। क्वेश्चन नंबर 8, इन द एंड व्हाट इज डॉक्टर सदाओ रिमाइंडेड ऑफ? स्टोरी के एंड में डॉक्टर सदाओ को क्या चीज याद आती है? ऑप्शन ए द जनरल्स प्रॉमिस, ऑप्शन बी वॉइसेस ऑफ द अमेरिकन्स इन हिज लाइफ, ऑप्शन सी हिज फैमिली, ऑप्शन डी नन ऑफ दीज। द टाइम स्टार्ट्स नाउ। कहानी के एंड में जब वो सोल्जर सक्सेसफुली ट्रीट हो जाता है, वो भाग भी जाता है, उसके बाद जब कहानी एंड होती है, डॉक्टर सदाओ को क्या चीज याद आती है? आंसर इज ऑप्शन बी द फेसेस ऑफ द अमेरिकन्स इन हिज लाइफ। डॉक्टर सदाओ की लाइफ में जो 5 इम्पॉर्टेंट अमेरिकन्स थे, उनके प्रोफेसर्स, उनकी लैंडलेडी जब वो अमेरिका में रहते थे, वो सोल्जर, ऐसे सब 5 लोगों के चेहरे उनके आंखों के सामने आए और ये 5 अमेरिकन्स थे। क्वेश्चन नंबर 9, व्हाई वाज डॉक्टर सदाओ इरिटेबल विद द मैन हु ले लाइक डेड अंडर हिज नाइफ? कहानी में हमें बताया जाता है कि डॉक्टर सदाओ बहुत इरिटेबल हो गए थे विद द मैन हु ले लाइक डेड अंडर हिज नाइफ, यानी कि वो जो सोल्जर जो जख्मी था और एक मरे हुए इंसान की तरह वहाँ पर लेटा हुआ था, डॉक्टर सदाओ के नाइफ के नीचे था। डॉक्टर सदाओ जो कि एक सर्जन थे, जिन्होंने सर्जरी का नाइफ पकड़ा हुआ था और उसे ट्रीट करना चाहते थे, वो इरिटेबल क्यों हो रहे थे उस आदमी के साथ? ऑप्शंस हैं, ऑप्शन ए ही वॉज नॉट एबल टू अटेंड टू हना, ऑप्शन बी ही कुड नॉट क्योर द मैन, ऑप्शन सी द किड्स नीडेड हिम, ऑप्शन डी नन ऑफ दीज। द टाइम स्टार्ट्स नाउ। डॉक्टर सदाओ की इरिटेशन का कारण क्या था? वो उस सोल्जर से इरिटेट क्यों हो रहे थे? इसका आंसर है ऑप्शन ए, ही वॉज नॉट एबल टू अटेंड टू हना। अब हना बहुत डिस्ट्रेस में थी क्योंकि उसने कभी पहले ऐसे जख्मी इन लोगों को नहीं देखा था, इतना ब्लड और जख्म वूंड्स नहीं देखे थे, और उसे डॉक्टर सदाओ की हेल्प चाहिए थी, लेकिन वो उस सोल्जर को छोड़कर जा नहीं सकते थे, वो उसका ट्रीटमेंट कर रहे थे, तो वो हना की हेल्प नहीं कर पा रहे थे, उसे अटेंड नहीं कर पा रहे थे, और इसी वजह से वो इरिटेट हो रहे थे। क्वेश्चन नंबर 10, व्हाई डिड हना वॉश द वाउंडेड मैन हरसेल्फ? ऑप्शन ए शी रिफ्यूज टू टेक यूमीज हेल्प, ऑप्शन बी शी वॉज अ ट्रेन नर्स, ऑप्शन सी हर सर्वेंट्स रिफ्यूज टू हेल्प एन अमेरिकन एनिमी सोल्जर, ऑप्शन डी नन ऑफ दीज। द टाइम स्टार्ट्स नाउ। हना ने ये क्यों फैसला किया कि वो खुद ही उस वाउंडेड मैन को वॉश करेगी? द आंसर टू दिस इज ऑप्शन सी, हर सर्वेंट्स हैड रिफ्यूज टू हेल्प एन अमेरिकन एनिमी सोल्जर। जब उसने युमी को कहा कि वो जख्मी आदमी को वॉश करे, तो जैसे युमी ने देखा कि वो जख्मी आदमी एक अमेरिकन है, उसने मना कर दिया। फिर हना ने डिसाइड किया कि वो खुद ही उसे वॉश करेगी। क्वेश्चन नंबर 11, व्हाई डिड द सर्वेंट्स रिफ्यूज टू हेल्प? सर्वेंट्स ने मदद करने से मना क्यों कर दिया? ऑप्शन ए दे वर स्कैर्ड, ऑप्शन बी दे वर पेट्रियट्स, ऑप्शन सी द सोल्जर वॉज एन अमेरिकन, ऑप्शन डी ऑल ऑफ दीज। द टाइम स्टार्ट्स नाउ। सर्वेंट्स ने मदद करने से मना क्यों कर दिया? डॉक्टर सदाओ के घर में 3 सर्वेंट्स थे, तीनों ने ही उनकी मदद करने से मना कर दिया। इसका आंसर क्या है? ऑप्शन डी ऑल ऑफ दीज। वो डर गए थे कि अगर वो किसी अमेरिकन सोल्जर को या अमेरिकन को ट्रीट करेंगे या उसकी मदद करेंगे तो उन्हें सरकार पकड़ सकती है। वो देशभक्त थे, वो अपने देश से प्यार करते थे और दुश्मन से नफरत करते थे, इसलिए वो ऐसा नहीं करना चाहते थे। और वो जो सोल्जर है वो एक अमेरिकन था जो कि उनका बहुत बड़ा दुश्मन था, इसी वजह से उन्होंने मदद करने से रिफ्यूज़ कर दिया था। सो आंसर इज ऑल ऑफ दीज। क्वेश्चन नंबर 12, हाउ डिड डॉक्टर सदाओ इंश्योर दैट द अमेरिकन सोल्जर हैड लेफ्ट सेफली? ऑप्शन ए बाय एस्कॉर्टिंग हिम, ऑप्शन बी बाय सीइंग नो सिग्नल ऑफ फ्लैशलाइट, ऑप्शन सी बाय गिविंग हिम अ कॉल, ऑप्शन डी नन ऑफ दीज। द टाइम स्टार्ट्स नाउ। डॉक्टर सदाओ को ये कैसे पता लगा कि वो अमेरिकन सोल्जर ठीक ठाक से वहाँ से एस्केप कर चुका है? क्या ऐसी निशानी थी जिससे उन्हें ये पता चला? इसका आंसर है ऑप्शन बी, उन्हें फ्लैशलाइट यानी कि टॉर्च का कोई सिग्नल नहीं मिला।
क्योंकि उन्होंने उस सोल्जर को कहा था कि अगर तुम किसी खतरे में होगे, अगर तुम्हें कोई डेंजर मिलेगा तो तुम इस फ्लैशलाइट को ऑन करके मुझे सिग्नल दे देना कि तुम डेंजर में हो। जब दो रात तक उन्हें ऐसा कोई सिग्नल नहीं मिला तो उन्हें कन्फर्म हो गया कि अब वो सेफली एस्केप कर चुका है। नाउ वी सी नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 13। व्हाई डिड सदाओ मैरी अ जापानीज गर्ल ओनली? ऑप्शन ए, ही लाइक जापानीज पीपल। ऑप्शन बी, ही वॉज ऑल्सो अ जापानीज। ऑप्शन सी, बिकॉज ऑफ हिज फादर्स फेयर। ऑप्शन डी, ही डिडंट वॉन्ट टू अपसेट हिज फादर। द टाइम स्टार्ट्स नाउ। सदाओ USA गया था पढ़ने के लिए, लेकिन फिर भी उसने एक जापानीज गर्ल से ही शादी क्यों की? ऐसा फैसला उसने क्यों किया? इसका आंसर है ऑप्शन डी, वो अपने फादर को अपसेट नहीं करना चाहता था। उसके फादर चाहते थे कि वो एक जापानीज से शादी करे, इसी वजह से उसने एक जापानीज गर्ल से शादी की, अपने फादर का मान रखने के लिए, उनका दिल, उनकी जो तमन्ना थी वो पूरी करने के लिए। क्वेश्चन नंबर 14। व्हाट काइंड ऑफ अ पर्सन वॉज सदाओस फादर? डॉक्टर सदाओ के फादर किस तरह के इंसान थे? ऑप्शन ए, अ सीरियस मैन। ऑप्शन बी, अ जॉली गुड मैन। ऑप्शन सी, वेरी स्ट्रिक्ट। ऑप्शन डी, अ ट्रू पेट्रियट एंड ट्रेडिशनल पर्सन। द टाइम स्टार्ट्स नाउ। तो आपको अपनी तरफ से नहीं आंसर देना, चैप्टर में जो हमें बताया गया है कि उनके फादर में क्या क्वालिटी थी, वो किस तरह के इंसान थे, उसी के हिसाब से आपको आंसर देना है। इसका आंसर है ऑप्शन डी, ही वॉज अ पेट्रियट, यानी कि वो अपनी कंट्री को, जापान को बहुत ज़्यादा प्यार करते थे और वो एक ट्रेडिशनल पर्सन थे, वो अपने ट्रेडिशंस में बिलीव करते थे। क्वेश्चन नंबर 15। व्हाई डिड द मैसेंजर कम टू द डॉक्टर? जनरल का मैसेंजर डॉक्टर के घर क्यों आया था? ऑप्शन ए, टू मीट हिम। ऑप्शन बी, फॉर चेकअप। ऑप्शन सी, टू इन्फॉर्म अबाउट द जनरल्स पेन। ऑप्शन डी, ऑल ऑफ दीज। द टाइम स्टार्ट्स नाउ। क्या वो मैसेंजर डॉक्टर को मिलने आया था, अपने चेकअप के लिए आया था, या फिर जनरल की हालत बताने के लिए आया था? टाइम इज अप। इसका आंसर है ऑप्शन सी, वो डॉक्टर सदाओ को बताने आया था, उन्हें बुलाने आया था क्योंकि जनरल पेन में था। क्वेश्चन नंबर 16। सीइंग द मैसेंजर व्हाट वॉज हनाज रिएक्शन? ऑप्शन ए, शी गॉट फ्राइटेंड। ऑप्शन बी, शी थॉट ही हैड कम टू अरेस्ट हर हस्बैंड। ऑप्शन सी, शी वॉज वरीड दैट द सर्वेंट्स हैड इन्फॉर्म्ड द पुलिस। ऑप्शन डी, ऑल ऑफ दीज। द टाइम स्टार्ट्स नाउ। अब जब हना ने मैसेंजर को देखा, एक जनरल आर्मी का आदमी आया हुआ था, तो उसका रिएक्शन क्या था? इसका आंसर है ऑप्शन डी, ऑल ऑफ दीज। हना डर गई, उसे लगा कि वो उसके हस्बैंड को अरेस्ट करने आया है, क्योंकि उसने एक अमेरिकन सोल्जर को शेल्टर दी हुई थी और उसे लगा कि शायद सर्वेंट्स ने पुलिस को इन्फॉर्म कर दिया है कि उन्होंने एक अमेरिकन सोल्जर को शेल्टर दी है। तो हमारा आंसर है ऑप्शन डी, ऑल ऑफ दीज। क्वेश्चन नंबर 17। व्हाट काइंड ऑफ अ पर्सन वॉज द जनरल? ऑप्शन ए, अ काइंड हार्टेड मैन। ऑप्शन बी, अ वाइज मैन। ऑप्शन सी, अ सेल्फिश मैन। ऑप्शन डी, नन ऑफ दीज। द टाइम स्टार्ट्स नाउ। अब ये जो जनरल है, ये किस तरह का इंसान है, उसकी एक्टिविटीज़ देखकर हम क्या कह सकते हैं, उसकी क्या क्वालिटी है, वो किस तरह का आदमी है? आंसर है, ही इज़ अ सेल्फिश मैन, ऑप्शन सी, क्योंकि वो अपने बारे में ही सोचता है, ना तो वो अपने देश के बारे में सोचता है, ना वो किसी और के बारे में सोचता है। उसे डॉक्टर सदाओ की सर्विसेज चाहिए थी, इसलिए उसने उन्हें अरेस्ट नहीं करवाया और साथ ही साथ एक प्लान भी बनाया कि कैसे वो उस सोल्जर से गेट रिड कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 18 देखते हैं। व्हाई डिड द जनरल स्पेयर द वाइट अमेरिकन सोल्जर? अब जनरल ने इस अमेरिकन सोल्जर को पकड़ा क्यों नहीं, उसे छोड़ क्यों दिया? ऑप्शन ए, टू सेव हिज ओन लाइफ। ऑप्शन बी, ही हिमसेल्फ वाज इन पेन। ऑप्शन सी, ही नीडेड डॉक्टर सदाओज हेल्प। ऑप्शन डी, ऑल ऑफ दीज। द टाइम हैज स्टार्टेड। जनरल ने इस अमेरिकन सोल्जर को क्यों छोड़ दिया, उसे अरेस्ट क्यों नहीं किया, सदाओ को अरेस्ट क्यों नहीं किया? इसका आंसर है ऑप्शन डी, ऑल ऑफ दीज। वो अपनी जान बचाना चाहता था, वो खुद तकलीफ में था, इसलिए वो कुछ नहीं करना चाहता था और उसे डॉक्टर सदाओ की हेल्प भी चाहिए थी। डॉक्टर सदाओ ने उसका ऑपरेशन करना था, इसी वजह से उसने कोई एक्शन नहीं लिया। सो आवर आंसर विल बी ऑल ऑफ दीज। क्वेश्चन नंबर 19। हाउ डिड डॉक्टर सदाओ गेट रिड ऑफ द अमेरिकन सोल्जर? ऑप्शन ए, बाय गिविंग हिम इंस्ट्रक्शंस। ऑप्शन बी, बाय गिविंग हिम फ्लैशलाइट टू यूज इन टाइम्स ऑफ डिस्ट्रेस। ऑप्शन सी, बाय आस्किंग हिम टू रो टू द आइलैंड। ऑप्शन डी, ऑल ऑफ दीज। द टाइम हैज स्टार्टेड। द
तो फाइनली डॉक्टर सदाव ने ही एक प्लान बनाया जिसकी मदद से उन्होंने इस अमेरिकन सोल्जर को अपने घर से एस्केप कराया। तो वो प्लान क्या था? आंसर है ऑप्शन डी, ऑल ऑफ दीज। उन्होंने उसे इंस्ट्रक्शंस दी कि कैसे वो वहाँ से एस्केप करेगा, उसको साथ में फ्लैशलाइट भी दी जिसकी मदद से अगर उसे कोई डिस्ट्रेस हो तो वो उन्हें सिग्नल दे पाए, और फिर उसे ये भी समझाया कि तुम आइलैंड तक रो करके बोट में जाना और वहाँ से जो शिप्स गुजरती हैं उनकी मदद से तुम अपनी कंट्री पहुँच जाना। तो हमारा आंसर है ऑल ऑफ दीज, बिकॉज ऑल दीज थ्री थिंग्स वर डन बाय डॉक्टर सदाव टू गेट रिड ऑफ द अमेरिकन सोल्जर। क्वेश्चन नंबर 20, वाई वॉज डॉक्टर सदाव नॉट सेंट टू द बैटल फील्ड? जब वॉर हो रही थी तो डॉक्टर सदाव को बैटल फील्ड में क्यों नहीं भेजा गया? ऑप्शन ए, बिकॉज ही हैड नो इंटरेस्ट, वो जाना नहीं चाहते थे। ऑप्शन बी, ही डिड लव हिज कंट्री, वो अपने देश से प्यार नहीं करते थे। ऑप्शन सी, ही वॉज सपोज टू टेक केयर ऑफ द जनरल, उन्हें इसलिए रखा गया क्योंकि जनरल को उनकी ज़रूरत थी। ऑप्शन डी, ऑल ऑफ दीज, एंड द टाइम स्टार्ट्स नाउ। तो क्या रीज़न था कि डॉक्टर सदाव को बैटल फील्ड में वॉर वाली जगह पर क्यों नहीं भेजा गया? इसका आंसर है ऑप्शन सी, जैसे कि जनरल एक सेल्फिश आदमी है, वो डॉक्टर सदाओ की ट्रीटमेंट लेना चाहता था, वो पेन में था, उसे तकलीफ थी, इसीलिए वो कभी भी प्रॉब्लम में आ सकता था, और इसी वजह से उसने डॉक्टर सदाओ को वॉर फ्रंट में नहीं भेजा क्योंकि अगर उसे उनकी ज़रूरत पड़े तो वो वहाँ पर होने चाहिए। सो आर आंसर इज ऑप्शन सी। क्वेश्चन नंबर 21, Why did डॉक्टर सदाव गिव हिज फ्लैश लाइट टू द एनिमी सोल्जर? डॉक्टर सदाव ने अपनी फ्लैश लाइट एनिमी सोल्जर को क्यों दी? ऑप्शन ए, ही वॉन्टेड टू थ्रो द फ्लैश लाइट, वो उसे घेरना चाहते थे। ऑप्शन बी, टू गेट रिड ऑफ हिम, वो उस सोल्जर से गेट रिड करना चाहते थे। ऑप्शन सी, सो दैट ही कुड सेंड हिम सिग्नल इन केस ऑफ एनी डिस्ट्रेस, ताकि वो फ्लैश लाइट की मदद से सिग्नल भेज सके अगर वो किसी प्रॉब्लम में हो। ऑप्शन डी, ऑल ऑफ दीज, द टाइम स्टार्ट्स नाउ। अब फ्लैशलाइट का क्या पर्पस था? डॉक्टर सदाव ने इस सोल्जर को टॉर्च क्यों दी थी? आंसर इज ऑप्शन सी, सो दैट ही कुड सेंड हिम सिग्नल इन केस ऑफ एनी डिस्ट्रेस। अब फ्लैशलाइट में क्या होती है? टॉर्च, टॉर्च इज गिव्स यू लाइट। तो डॉक्टर सदाव ने उस एनिमी सोल्जर को कहा था कि अगर तुम किसी प्रॉब्लम में हुए तो तुम क्या करना, तुम शाम के समय जब दिन और रात मिल रहे होते हैं उस समय अपनी इस फ्लैशलाइट के साथ लाइट ऑन करके ऑफ करना, तो वो जो लाइट है वो डॉक्टर सदाव को दिख जाएगी और उन्हें पता लग जाएगा कि वो डेंजर में है और वो उसकी मदद करेंगे। तो ये टॉर्च एक सिग्नल होती अगर वो किसी प्रॉब्लम में होता। सो द आंसर इज ऑप्शन सी। क्वेश्चन नंबर 22, व्हाट वाज द जनरल्स प्लान फॉर गेटिंग रिड ऑफ द अमेरिकन सोल्जर? जब डॉक्टर सदाव ने जनरल को बताया कि वो ऐसी मुसीबत में फंस गए हैं, एक अमेरिकन सोल्जर की मदद करनी पड़ रही है जो कि ज़ख्मी उन्हें उनके घर के बाहर मिला, तो जनरल ने डॉक्टर सदाव को क्या प्लान बताया था उससे गेट रिड करने के लिए? ऑप्शन ए, हेल्प हिम एस्केप थ्रू द सी रूट। ऑप्शन बी, टू इन्फॉर्म हिज कंट्री। ऑप्शन सी, टू गेट हिम असैसिनेटेड बाय प्राइवेट असैसिंस। ऑप्शन डी, नन ऑफ दीज, द टाइम स्टार्ट्स नाउ। तो जनरल का क्या प्लान था ताकि डॉक्टर सदाव उस अमेरिकन सोल्जर से गेट रिड कर सकें? आंसर इज ऑप्शन सी, उन्होंने ये प्लान बताया कि वो वहाँ पे कोई प्राइवेट असैसिन्स यानी कि किलर्स को भेजेंगे जो कि उस सोल्जर को मार देंगे। क्वेश्चन नंबर 23, व्हाई डिड द सर्वेंट्स लीव द डॉक्टर्स हाउस? ऑप्शन ए, दे डिड नॉट गेट द सैलरी। ऑप्शन बी, दे वर मिसट्रीटेड। ऑप्शन सी, द डॉक्टर हैड शेल्टर्ड एन अमेरिकन सोल्जर। ऑप्शन डी, ऑल ऑफ दीज, द टाइम हैज स्टार्टेड, एंड दिस इज अ वेरी इजी क्वेश्चन फॉर ऑल ऑफ यू, आई होप यू ऑल कैन गेट द आंसर राइट। टाइम इज अप, इसका आंसर है ऑप्शन सी, डॉक्टर सदाव हैड शेल्टर्ड एन अमेरिकन सोल्जर एंड द सर्वेंट्स डिड नॉट लाइक दिस, दे वर अफ्रेड, एंड दैट इज वाई दे लेफ्ट द डॉक्टर्स हाउस। बहुत ही पुराने पुराने नौकर थे उनके घर में, लेकिन फिर भी वो उनका काम छोड़कर चले गए क्योंकि उन्होंने एक दुश्मन देश के सोल्जर को शेल्टर दी थी। क्वेश्चन नंबर 24, वेयर डिड डॉक्टर सदाव फाइंड द अमेरिकन सोल्जर? डॉक्टर सदाव को ये सोल्जर कहाँ मिला था? ऑप्शन ए, इन द पार्क। ऑप्शन बी, इन द बैटल फील्ड। ऑप्शन सी, आउटसाइड हिज हाउस। ऑप्शन डी, नन ऑफ दीज, द टाइम स्टार्ट्स नाउ। अब डॉक्टर सदाव
को ये जो अमेरिकन सोल्जर है जो जख्मी हालत में था ये कहाँ पर गिरा हुआ मिला था? इसका आंसर है ऑप्शन सी, उनके घर के बाहर। डॉक्टर सदाओ का घर सी शोर पर था, तो एक दिन जब वो शाम के समय सी शोर पर टहल रहे थे तो वहीं पर उन्होंने देखा कि ये जख्मी सोल्जर गिरा पड़ा था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वॉट आइडिया डू यू फॉर्म ऑफ डॉक्टर सदाओ आफ्टर रीडिंग द लेसन? तो ये चैप्टर द एनिमी पढ़ने के बाद हम डॉक्टर सदाओ के बारे में क्या कह सकते हैं? ऑप्शन ए, ही वॉज अ कंपैशनेट पर्सन। ऑप्शन बी, ही वॉज एन एक्सलेंट डॉक्टर। ऑप्शन सी, ही वॉज सिंसियर एंड रिस्पॉन्सिबल। ऑप्शन डी, ऑल ऑफ दीज। द टाइम स्टार्ट्स नाउ। तो हम डॉक्टर सदाओ के बारे में कौन सी क्वालिटीज़ कह सकते हैं जो कि हमें द एनिमी लेसन में देखने को मिलती हैं? The answer to this is option D, all of these. He was compassionate, he was a good doctor, he was sincere and responsible also. So our answer will be option D, all of these. So with this we come to an end of this session of MCQs where we cover 25 important questions from the enemy. Thank you for watching this video. If you liked it, please hit the like button, share this video with your friends and also hit on the bell icon so that you get notification regarding the next uploads, and also follow English Academy on social media platforms. Thank you students. This is Ruchika signing off. Until we meet next, take care and goodbye.